इस आदमी ने इस मशीन के सामने अपना हाथ हिलाया और उसमें से तुरंत बिल्ली का खाना बाहर आया। ये देखकर उसकी एक बिल्ली ने भी उस मशीन को ट्राई किया और सरप्राइजिंगली मशीन ने उसे भी खाना दिया। फिर दूसरी बिल्ली ने भी कोशिश करी और उसके लिए भी ये ट्रिक काम कर गई। लेकिन जब तीसरे बिल्लू की बारी आई तो इस बार मशीन ने कुछ भी नहीं उसने दिया। फिर कोशिश की लेकिन मशीन से कुछ नहीं निकला। बेचारी बिल्लू नाराज हो गई, लेकिन उसे पता नहीं था कि असल में उसका मालिक ही फोन से मशीन को कंट्रोल कर रहा था। उसे उदास देखकर मालिक ने बटन दबा दिया और आखिर में बिल्लू को भी उसका टेस्टी खाना मिल ही गया।